السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، میں آپ سب کے سب بچوں کا اور بڑوں کا بھی استقبال کرتا ہوں ہمارے پروگرام آج کی ایپیسوڈ اس خاص مہینے میں، دا منتھ آف رمضان. کیا آپ سب گیس کر سکتے ہیں کہ آج کی ایپیسوڈ میں کیا ہونے والا ہے؟ گیم کھیلنے والے، گیم ہونے والی ہے. یس، گیم سامنے کھلی ہوئی ہے. بہت دنوں سے میں بول رہا ہوں کہ ہم لوگ ایک گیم کھیلنے والے ہیں، تو آج کی ایپیسوڈ میں صرف گیم کھیلنے والے ہیں. ہاں، گیم کھیلتے کھیلتے ہی سیکھیں گے جو ہمیں سیکھنا ہے انشاءاللہ. تو ہمارے سامنے ہے یہ گیم، رمضان چیلنج. گیم میں ہم انشاءاللہ سوالات دیکھنے والے ہیں جن کا تعلق، کنیکشن کون سے منتھ سے ہے؟ رمضان منتھ سے ہے. تو رمضان منتھ سے تعلق ہے، اور یہ ایک بورڈ گیم ہے، لیکن ڈائس گیم نہیں ہے. ڈائس گیم میں بتا چکا ہوں کہ ڈائس گیم کھیلنا حرام ہے، غلط ہے، اور ڈائس گیمز آپ کے گھر میں نہیں ہونی چاہیے. لیکن یہ ایک بورڈ گیم ہے، بلکہ آپ اسے ایزیلی پرنٹ کر کے یوز کر سکتے ہو انشاءاللہ. تو یہ بورڈ گیم میں چاہیے مجھے آپ چاروں کی طرف سے کچھ چیز جو آپ کے لیے ہوگی. تو آپ کے اریزرز کو رکھ دیجیے. ہاں، اسٹارٹ پوائنٹ یہاں ہے. چاروں چار کے اریزرز آپ کے اسٹارٹنگ پوائنٹ پر موجود ہیں. اوکے، ہم لوگ اسٹارٹ کریں گے میرے رائٹ سے، کیونکہ ہم رائٹ سے اسٹارٹ کریں گے انشاءاللہ. چاروں کو ایک ایک چانس ملے گا، اور اس میں کچھ چیزیں ہیں جس میں آپ ون اسٹیپ چل سکتے ہیں، کچھ چیزیں ہیں جس میں ٹو اسٹیپس آپ کے اسٹارٹ ہوتے ہیں یہاں سے، اور جا کے فنش لائن تک آپ کو پہنچنا ہے. کچھ چیزیں ہیں جس میں ون اسٹیپ، کچھ چیزیں ہیں جن میں ٹو اسٹیپس، اور کچھ ہے جن میں تھری اسٹیپس. ہاں، کسی کسی میں بیکورڈ اسٹیپ بھی ہے. ہاں، اسٹارٹ کرتے ہیں ہم. سب سے پہلے ہم لیں گے ون اسٹیپ والے کوشچنس کا ایک راؤنڈ انشاءاللہ. میں اسٹارٹ کرتا ہوں آن مائی رائٹ، تاکہ آپ کو ایسا نہیں لگے کہ میں کسی کو کوئی خاص پریفرنس دے رہا ہوں. اسی لیے میں سوالات، یہ کور شیٹ کو چھوڑ کر، سوالات کو مکس کر رہا ہوں، تاکہ کسی کو کوئی بھی سوال آ سکتا ہے. اوکے، آر یو ریڈی یسرا؟ فرسٹ کوشچن میں پک اپ کر رہا ہوں. اسٹارٹ. اکارڈنگ ٹو دا سنہ کے مطابق، واٹ شوڈ وی سے اپون بریکنگ دا فاسٹ، روزہ افطار کرنے کے بعد میں کیا کہنا چاہیے؟ پاس کرنا کر دیجیے. نہیں بتایا تو بولو، جلدی بولو، بتایا تو. آگے، آفٹر ڈوئنگ افطار، افطار کرنے کے بعد کیا کہنا چاہیے؟ یس، پاس. اوکے، پاس. تمہارے پاس افطار کرنے کے بعد دعا میں نے پچھلے ایپیسوڈ میں سکھایا تھا. پاس پاس پاس. اوکے، ابھی عبداللہ. یس، ذهب الزمان وقت التي وصبت الاجر ان شاء الله. ویری گڈ، ماشاء اللہ. عبداللہ نے صحیح جواب دیا، اور یہی دعا ہے. ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا، ذهب الزمان وابطلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ، کہ پیاس چلی گئی، رگیں تر ہو گئی، اور اجر پکا ہو گیا انشاءاللہ. ویری گڈ عبداللہ. عبداللہ جاتے ہیں ایک سٹیپ آگے. عبداللہ، تمہارا کون سا کلر ہے؟ گرین. گرین. عبداللہ از اوور ہیئر. آگے بڑھتے ہیں. یہ سب مون کے فیزز بھی آپ دیکھ رہے ہیں ساتھ ساتھ میں، رمضان چیلنج گیم کھیلتے ہوئے آپ مون کے فیزز بھی دیکھ رہے ہیں. سیکنڈ کوشچن فار خدا. خدا، یو ریڈی؟ کون سے فرشتے وحی لے کر، وچ اینجل براٹ ڈاؤن دا ریولیوشن، کون سے فرشتے وحی لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر آئے تھے؟ رمضان کا ہی منتھ تھا. پاس. اوکے، نہیں، بیکورڈ نہیں جائے گا، یہاں سے جائے گا. یور ٹرن نفیس. کون سے فرشتے کو اللہ تعالی نے بھیجا تھا؟ پاس. پاس. آپ سب بچوں کو کلرز آف اسلام کے ایپیسوڈ دیکھنا چاہیے، کیونکہ فرشتوں کے اوپر ہم لے چکے ہیں. یس عبداللہ، جبریل علیہ السلام. عبداللہ goes the second step. ماشاءاللہ.
अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है नफीस के लिए. नफीस आर यू रेडी? अगला सवाल, कौन से मंथ में फतेह मक्का, द सिटी ऑफ मक्का जो छोड़कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए थे मदीना, फिर मदीना से वापस आए और मक्का का शहर फतेह जो हुआ, कामयाबी जो मिली, कॉन्कर हुआ, कौन से मंथ में हुआ? याद है मुझे. फतेह मक्का कौन से मंथ में? रबीउल अव्वल. रबीउल अव्वल, ओके, रॉन्ग आंसर. यस अब्दुल्ला. ज़ुल्हिज्जा, ओके, रॉन्ग आंसर. यस रमदान. हाँ क्यों? क्योंकि मंथ ऑफ रमदान चल रहा है. बिल्कुल सही जवाब युसरा का. कौन सा कलर? पिंक. युसरा गोज हियर. ओके नाउ टर्न फॉर अब्दुल्ला. आर यू रेडी? विच लैंग्वेज, कौन सी जुबान में अल्लाह ताला ने कुरान भेजा? अरबिक लैंग्वेज. वेरी गुड माशाल्लाह. नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर युसरा. Are you ready? Yes. Next question. Does using the miswak, miswak use karne se, does it break the fast? Kya roza toot jata hai? No. Huh? No. Yes or no? No. Correct answer. Yusra goes one step ahead. Now Huda, your turn. Are you ready? How many rewards? Kitna sawab milta hai? For reciting each letter of the Quran, हर letter के बदले में कितना अजर मिलता है, कितना सवाब? One letter, how much सवाब? Ten. Okay, one. Ten. Correct answer from Huda. What is your color? White. White. Next question for Nafis. Nafis, कोई बहुत ही elder person है या परमानेंटली बीमार है, तो उनके लिए रोजा रखना फर्ज है क्या? नहीं. हाँ नहीं. यस बिल्कुल सही जवाब फ्रॉम नफीस. नहीं फर्ज है. अल्लाह ताला ने जैसे बीमार लोगों के लिए कंसेशन रखे हैं, वैसे ही ओल्ड लोग जो होते हैं ना उनके लिए भी कंसेशन है. जो बहुत ओल्ड है या जो परमानेंट सिक है उनके लिए क्या है कि वो लोगों को रोजा बाद में पूरा करना है? हाँ. नहीं, वो बाद में भी सीखे, ओल्ड हो गए फिर से यंग हो जाएंगे? नहीं. नहीं, तो उनके लिए एक चीज है कि हर दिन के बदले में एक पर्सन को खाना खिलाना है. हर दिन के बदले में किसे? आप लोगों के लिए? नहीं. आप लोग ओल्ड हैं? नहीं. नीडी ओल्ड? नहीं, नीडी नहीं. बहुत ओल्ड या बहुत ही सिख, ऐसे सिख जो परमानेंट सिख है, जो ठीक होने ही वाले नहीं है. ऐसे भी लोग होते हैं जो टोटली सिख हो जाते हैं और फिर परमानेंट सिकनेस होती है, उनके लिए अल्लाह ने ये कंसेशन अल्लाह ताला ने रखे हैं. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर अब्दुल्ला. आर यू रेडी? ओके, अकॉर्डिंग टू द सुन्ना, सुन्नत के मुताबिक, व्हाट शुड वी ब्रेक आवर फास्ट विथ, किस चीज से हमें अपना रोजा खोलना चाहिए, इफ्तार किस चीज से इफ्तार करना चाहिए? हजूर. और कुछ डिटेल? बस इतना. ओके पास. किस चीज से खोलना चाहिए? खजूर और पानी. खजूर और पानी. हाँ. ओ, पास किस चीज से खोलना चाहिए? पास ना. किस चीज से खोलना चाहिए? पास. खजूर. yes. पानी और फ्रूट्स. खजूर, पानी और फ्रूट्स. तो आप सब में से किसी ने परफेक्ट आंसर नहीं दिया, लेकिन जो अब्दुल्ला ने आंसर दिया मैं उसी को एक्सेप्ट कर लेता हूं. सही जवाब यह है कि फ्रेश खजूर से, गीले खजूर से. गीले खजूर ना मिले तो सूखे खजूर से. सूखे खजूर ना मिले तो पानी से. हाँ, खजूर ना मिले तो पानी से. तो अब्दुल्ला इज व्हाट कलर? ग्रीन. अब्दुल्ला गोज हियर. अब हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट राउंड. इसके अंदर आपको कुछ एक एक्टिविटी करनी पड़ सकती है. ये है एक्टिविटी चैलेंज. हमारी गेम में थोड़ी एक्टिविटी चैलेंज भी है. हाँ, तो स्टार्ट विथ युसरा. यू डोंट हैव टू ब्लिंक फॉर 30 seconds. ब्लिंक करते हैं ना, ब्लिंक, आंखें ब्लिंक करते हैं ना. 30 seconds तक ब्लिंक नहीं करना. करेंगे? हाँ. आर यू रेडी? मैं टाइमर स्टार्ट कर रहा हूं, आप लोग देखोगे इसकी आई. हाँ, रुको रुको, ब्लिंक कर लो, कर लो, ब्लिंक करो. स्टार्ट.
7 seconds is rana maintain rakha. Your challenge is over. Chalo next. Tumhare liye activity challenge. Huda, are you ready? Arabic alphabet tumhe pata hai? Haan. Wo read karna hai. Arabic alphabets. Alif ba ta tha, full read karna hai. Haan. Read karo. Alif ba ta sa jim ha kha dal zal ra za sin shin sa da ta za ain gain fa kaf kaf lam mim noon wa ha hamza ya. Very good, mashallah. Huda, what is your color? White. White. Okay, Huda goes ahead. You are ready for the activity challenge, Nafees. Huh? Okay. English alphabets tumhe pata hai? Backwards padhna hai. English alphabet ABCD hai na, backward padhna hai. Start. Z, Y. Z, Y, X, W, V, U. Karo, karo, don't give up. Yes, yes. V, U. First of all, Z, Y, X. Z, Y, X, W, V, U. W, V, U. T. R, S. T, S, R. T, S, R. P. T, S, R, P. O. T, S, R. P, Q, O. नहीं नहीं थोड़ा सा मिस हुआ. O, P. O. Q पहले. Q, P. Okay. Q, P, O, M, N. M, N, L, N, M, N, M, N, M, N, M, L, G, F, E, D. नहीं, K का क्या हुआ? अरे K, K. K, K, J, I, G, H, नहीं, H, G, okay. H, G, F, E, D, C, B, A. Very good, mashallah, very good. कौन सा है तुम्हारा? Orange. Yes. अच्छा, मैं भूल गया कि activity challenge के लिए one step नहीं थे, सब two two steps थे. तो तुम लोगों का अभी और तुम्हारा क्या था पिंक. यस, अभी अब्दुल्ला की टर्न. अब आर यू रेडी अब्दुल्ला? तुम्हारे लिए चैलेंज ये है कि गेम अभी कंटिन्यू होंगी, तुम्हारी नेक्स्ट टर्न तक तुम्हें क्वाइट रहना है. अगर तुमने अपनी नेक्स्ट टर्न तक कुछ भी आवाज कर दिए तो फिर से स्टार्ट पे नहीं, तो तुम बैक थ्री स्टेप्स जाओगे, और अगर नहीं आवाज किए तो फ्रंट थ्री स्टेप्स जाओगे. ओके, नेक्स्ट टर्न तक खामोश रहना है, कुछ भी नहीं बोलना है. दैट इज योर चैलेंज. ओके, रेडी, स्टार्ट. ओके, अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट टर्न. अब हमारी टर्न में तुम लोगों को कुछ बताना है. ओके, इसमें टू टू स्पेस आगे बढ़ने वाले हैं, टू टू स्पेस. Turn for Yusra. Mention three things you like about Ramadan. Roza. You like Roza. Okay. Quran. Quran. Salah. Salah. Huh? Okay. So you're going two steps ahead. Kaunsa color? Pink. Yes. Huda, are you ready? Huh? Huda, are you ready? Yes. Mention three things for which you are thankful to Allah. Teen cheeze batao jiske tum shukr guzar ho Allah ke. कुरान. नहीं, तीन एहसान अल्लाह के बताओ जो तुम ग्रेटफुल हो, अल्लाह ताला ने बहुत एहसान किया. अल्हम्दुलिल्लाह.
three things, three favors of Allah for which you are grateful, you are thankful to Allah. Teen favors, Allah ke ahsan, Allah ki naamatein. Salah. Okay. Favors samajhe aap? Allah ke ahsan? Haan? Okay, bolo, batao. Matlab. Allah ke favors hote hai na, Allah ne kiya hai kuch aapke liye. For which you're feeling very grateful, tum bahut thankful ho. Three things jo Allah ne tumhe diya hai, tumhe. Kya cheez hai jiske tum bahut thankful ho Allah ke, batao. Allah ne सिर्फ पांच वक्त की नमाज पढ़े। पांच वक्त की नमाज, ओके, ओके और क्या चीज के बारे में ग्रेटफुल हो? थिंक ऑफ इट। नौ, टेन सेकेंड स्टार्ट, टेन सेकेंड्स टाइम स्टार्ट, स्टार्ट। पास मत करो, जल्दी, इजी है ये। थ्री फेवर्स ऑफ अल्लाह, बताओ। टाइम अप, चलो नफीस तुम्हारे पास होके आ रहा है ये क्वेश्चन। थ्री थिंग्स फॉर विच यू आर थैंकफुल टू अल्लाह। अच्छे मम्मी डैडी, हाँ पेरेंट्स दिए आपको अच्छे, ओके माशाल्लाह। और यस यस, फास्ट फास्ट फास्ट, टाइम इज गोइंग आउट। थ्री नहीं बता पाए। अब्दुल्ला की टर्न यहाँ पे आ रही है, यहाँ पे तुम आजाद हो रहे हो अपने खामोश रहने वाले उससे। कुछ भी आवाज नहीं किया ना अब्दुल्ला ने, ओके चलो। तो अब्दुल्ला का पिछले उसमें तुम थ्री स्टेप्स आगे बढ़ रहे हो, कौन सा कलर है? ग्रीन। ग्रीन है, वन टू थ्री, ओके। अभी ये जवाब दो, थ्री फेवर्स फॉर विच यू आर ग्रेटफुल। अच्छे पेरेंट्स, अच्छे पेरेंट्स, अब वो दवा जवाब दे चुके थे, कुछ और बताइए। अच्छे अच्छे क्लोथ्स, अच्छे क्लोथ्स, अल्हम्दुलिल्लाह, ओके अल्हम्दुलिल्लाह। और दो चीजें, अच्छी जगह जहाँ पर हम लोग रहते हैं, अच्छा घर रहने के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह, ओके। और मैं फजर के लिए उठता हूँ। आप इस बारे में ग्रेटफुल हो कि अल्लाह, हाँ ओके ओके ठीक है माशाल्लाह। तो आप एक स्टेप और आगे बढ़ गए, हाँ ओके। नेक्स्ट टर्न नफीस की, फिनिश ब्लैक का पूरा करना। नेक्स्ट टर्न नफीस की, क्योंकि हुदा की टर्न थी जो पास हुई थी, अब नफीस की टर्न है, ओके। नफीस, तीन गुड डीड्स बताओ जो अल्लाह को खुश करने के लिए रमजान में कर सकते हैं। गुड डीड, थ्री गुड डीड्स जो रमजान में कर सकते हैं अल्लाह को खुश करने के लिए। रोजा नहीं तोड़ना, रोजा नहीं तोड़ना, ओके। रोजा रखना, एक ही बात हो गई, ओके। और किसी को परेशान नहीं करना, किसी को परेशान नहीं करना, ओके। और लड़ाई झगड़ा नहीं करना, लड़ाई झगड़ा नहीं करना, ओके माशाल्लाह, वेरी गुड। हाँ कहाँ हो तुम, कौन सा नाम? नेक्स्ट इज अब्दुल्ला। उसमें टू स्पेस है ना? हाँ टू स्पेस है, यस। मेरा भी चलेगा ना? तुम्हारा टू स्पेस गया, यस करेक्ट, ओके। अब अब्दुल्ला की टर्न, थ्री थिंग्स बताओ जो किसी को हेल्प करने के लिए आप रमजान में कर सकते हैं। रमजान जैसे कि नानी ने बोल दी कि इफ्तार के लिए खजूर लाओ, तो खजूर लाने का, ओके खजूर ले आओ, ओके वेरी गुड। और फिर और फिर और उनकी पढ़ाई में हेल्प करना, किसी की पढ़ाई में हेल्प करना, ओके। एक और बता दो जल्दी। और कुरान के पढ़ाई में हेल्प करना, जैसे कि तजवीद के साथ हो गया, ओके माशाल्लाह, किसी को कुरान पढ़ने में हेल्प करना, वेरी गुड। कहाँ हो तुम अब्दुल्ला? और ये है किसका, तुम्हारा एक्टिविटी चैलेंज? हाँ तो टू स्टेप्स आगे, नहीं एक्टिविटी चैलेंज नहीं, वन स्पेस है, नहीं ये टू स्पेस है, ये सब टू स्पेस थे, वन टू, ओके। अब हम आगे बढ़ते हैं, सिंगल स्टेप वाला एक राउंड चलेगा अभी। कोई तुम्हारे साथ अगर रोजी के अंदर झगड़ा करना चाहे तो क्या बोलना चाहिए? मैं रोजा हूँ, मेरे साथ झगड़ा नहीं। माशाल्लाह माशाल्लाह, इन्नी साइमन, मैं रोजे से हूँ, मैं रोजे से हूँ, करेक्ट आंसर, वन स्टेप फॉरवर्ड। यस सिस्टर, व्हाट इज योर कलर? पिंक, ओके। टू स्टेप नहीं, वन स्टेप। नेक्स्ट खुदा,
कौन सा फूड बेस्ट थिंग है, बेस्ट फूड है फॉर सहरी, फॉर सुहूर, सुहूर में सहरी में खाने के लिए सबसे कौन सी सबसे बेस्ट चीज है? खजूर. खजूर, डेट्स, वेरी गुड, करेक्ट आंसर. हुदा आंसर गोज अहेड. नेक्स्ट, आर यू रेडी नफीस? वी शुड वेट इफ्तार करने के लिए, हमें इशा तक वेट करना चाहिए, ट्रू और फॉल्स? फॉल्स. मगरिब के अजान के लिए ये करना. यस, वेरी गुड. कौन सा कलर? ऑरेंज. ऑरेंज. अब्दुल्ला, आर यू रेडी? जो इल होता है, बीमार होता है, सिक है, क्या उसे भी रोजा रखना जरूरी है उसके लिए? यस और नो? अब्बा जी, आप नफीस से पूछ. लेकिन वो परमानेंट सिक के बारे में था ये, है या ओल्ड पर्सन के लिए था? ये तो बीमार के बारे में, लेकिन ये क्वेश्चन आ चुका है, तो चलो फिर से दूसरा क्वेश्चन लेंगे. आर यू रेडी? ओके, हम लोगों के रोजे और अहले किताब के रोजे में क्या फर्क है? हमारा जो रोजा है और अहले किताब जो जूज एंड क्रिश्चियंस हैं उनका भी जो रोजा था, हम दोनों के रोजे में क्या फर्क है? नहीं पता? पास? हाँ, यस. क्या फर्क है हमारे रोजे और अहले किताब के रोजे में, क्या फर्क है? ओके ओके, ट्राई किए और बताओ क्या फर्क है. हम लोग मगरिब के रहते वैसे. ओके, ट्राई किया आपने, और कुछ क्या फर्क है? हम लोग मगरिब के अजान पे रोजा शुरू करते हैं, लोग सनसेट होने के बाद रोजा शुरू करते. शुरू के खत्म? खत्म करते. ओके, नहीं, रॉन्ग, चारों ने रॉन्ग बताया. हमारे और उनके रोजे में फर्क ये है कि हमारे रोजे में सहरी है, सुहूर है, उनके रोजे में सहरी नहीं है. नहीं है, सही मुस्लिम की हदीस है ये. नेक्स्ट राउंड, अब आपको मिलने वाले टू स्टेप्स. कौन से प्रॉफिट पे कुरान भेजा गया? मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. वेरी गुड, यूसरा गेट्स 2 points. ओके, नेक्स्ट हुदा, आर यू रेडी? हाँ, कौन से डीड का, कौन सा काम करने से उमरा, उमरा रमजान में अगर कोई करे तो क्या अजर मिलता है? रमजान में रोजा भी रखे और उमरा भी करे तो अजर क्या मिलेगा? क्या आपको पता है ये हदीस? मेरे को पता है. एक मिनट. पास? पास, पास. हाँ, पास. ओके, क्या है? एक हज करने का सवाब. वेरी गुड, माशाल्लाह, हज करने का सवाब है. यस, अब्दुल्ला. ग्रीन. ग्रीन. 1, 2. नेक्स्ट इज फॉर नफीस. नफीस की टर्न. हाँ, ये मैं फर्स्ट वाला नहीं, क्योंकि बोनस वाला है ये. ओके, नेक्स्ट, किस मकसद के लिए अल्लाह ने आपको बनाया? व्हाट इज द पर्पस ऑफ योर लाइफ? किसकी? अल्लाह की. हाँ, अल्लाह की इबादत करने. बिल्कुल सही जवाब. Nafis is? Orange. 1, 2. Yes. And last turn is Abdullah's. Abdullah, roze ke andar kya cheez koi kare agar, to uska roza usse fayda nahi pahunchayega. Mummy ko satana. Aur general bade person ke liye bolo. Kya karne se roza, agar mere roze mein agar wo koi karega to uska roza usse fayda nahi pahunchayega. पिक्चर देखने से. हाँ हाँ, और आपने पहले कहा अम्मी को सताना, और बताओ. नाना, अम्मी की कहना नहीं मानना. मुझे मालूम. ओके, ठीक है. ओके, चलो, आपने कुछ कुछ सही बताया लेकिन कंप्लीट आंसर नहीं है. यस, बताओ. झूठ बोलना. झूठ बोलने से? हाँ, और और पास, नमाज नहीं पढ़ना. ठीक है, आप सब में कुछ कुछ सही कहा लेकिन अब्दुल्ला ने फर्स्ट बताया था, तो उसको 2 की जगह सिर्फ 1 स्टेप मिलेगी, क्योंकि इसमें है 2 चीजें. वो है, एक है बैड डीड्स, एक है बैड डीड्स, और एक है जुबान से बैड थिंग्स कहना. अगर कोई जुबान से बैड थिंग्स कहता है, जो तुमने सही कहा था, तो तुम्हें भी 1 स्टेप मिलेगी. हाँ, तो हमने ये इसके 1-1 पॉइंट्स डिवाइड कर दिए दोनों के लिए, क्योंकि दोनों ने एक एक बात बता दी. ये बुखारी की हदीस है. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जो रोजे के अंदर भी
बुरी बातें बोलना नहीं छोड़ता और बुरे काम करना नहीं छोड़ता तो उसका रोजा उसे फायदा नहीं पहुंचाता। ओके नेक्स्ट टर्न किसकी? मेरी। चारों की हो गई? ओके नेक्स्ट राउंड, अब हम देखेंगे एक्टिविटी चैलेंज। एक्टिविटी चैलेंज ये है युसरा कि तुम्हें 30 सेकेंड मिलेंगे हाँ हुदा को हंसाने के लिए। अगर हुदा हंस ली हाँ तो तुम 2 स्टेप्स आगे जाओगे और अगर हुदा नहीं हंसी तो तुम 1 स्टेप पीछे जाओगे। ओके हुदा तो हंसी रही, हुदा चुप। पार्ट स्टार्ट 30 सेकेंड। हंसना नहीं है तो हंस लिए रात तो ये जीतेगी। अभी तक कुछ बोल रहे ही नहीं है लेकिन आप स्माइल तो कर रहे हो। हंस दिए हंस दिए। ओके तो 2 स्टेप्स फॉरवर्ड 1 2। एक्टिविटी चैलेंज हुदा, तो मैं कुछ बोलने वाला हूं, वो कौन सा वर्ड है वो तुम्हें बताना है। ओके एक वर्ड है जो बहुत ही प्यारा है, एक ऐसा टाइम है, एक ऐसा वर्ड, कौन सा वर्ड है तुम बताओ। एक ऐसा टाइम है जब नेकी ज्यादा करते हैं लोग, जब शैतान कैद होते हैं हाँ, जब जन्नत के दरवाजे खुले होते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद होते हैं, कौन सा वर्ड है ये हाँ, एक ऐसा टाइम जिसके अंदर कुरान नाजिल हुआ। रमजान। रमजान हाँ सही जवाब, सही जवाब। एक्चुअली मुझे कहा गया था कि मैं मंथ नहीं बोल सकता हूँ, फास्टिंग नहीं बोल सकता हूँ, और मुझे डिस्क्राइब करना था तुम्हें मंथ और फास्टिंग बोले बगैर, तो तुमने सही जवाब दिए। 1 स्टेप फॉरवर्ड। कहाँ है हुदा का? अच्छा इसके अंदर हम लोग 2 2 स्टेप्स दे रहे हैं तो 2 स्टेप्स फॉरवर्ड। यस आर यू रेडी नफीस? ओके मैं एक वर्ड डिस्क्राइब कर रहा हूँ हाँ, ये वर्ड एक ऐसी चीज है जिसका बहुत अजर है हाँ, और रमदान में खास लोग करते हैं। ओके और रमदान में रोजा खत्म करने के बाद में करते हैं। ओके और जमात से पढ़ते हैं। तरावी। तरावी सही जवाब, नफीस ने सही जवाब दिया। एंड नफीस इज ऑल्सो 2 स्टेप्स फॉरवर्ड। आर यू रेडी अब्दुल्ला फॉर द एक्टिविटी चैलेंज? तुम्हारे लिए एक वर्ड है तरावी, टी ए आर ए डब्ल्यू आई एच। हर अल्फाबेट से एक एक वर्ड बनाओ, तुम्हें मिलते हैं 1 मिनट। क्या क्या फिर से? तरावी के हर अल्फाबेट से एक वर्ड बनाओ, टी से एक वर्ड बनाओ, ए से बनाओ, आर से बनाओ, कोई भी। ओके आर यू रेडी? समझ गए? पेंसिल है, पेपर तुम्हारे सामने, स्टार्ट। कुछ भी लिख सकते, कुछ भी। 1 मिनट मिल रही है, 2 सेकेंड हो गए हैं। टी से क्या? टेन सेकेंड हो। No need to help him, Nafis. Good afternoon. वर्ड बनाना है, नाम नहीं। फिफ्टी फाइव सेकेंड्स अभी हुए, 57, 58, 59। स्टॉप। तरावी में आप आए तक आ गए थे, सिर्फ एज बचा था। तरावी में टी ए आर ए डब्ल्यू आई तक पहुंच गए थे, एच खाली रह गया, नहीं तो अब्दुल्ला को मिल जाते 2 पॉइंट्स। हाँ नो प्रॉब्लम, यू ट्राइड। तो ट्राइड का हम लोग 1 दे देंगे। यस हम लोग दे रहे हैं इसलिए। ओके आप सब व्यूअर्स देख रहे हैं हमारी रमदान चैलेंज गेम बहुत तेजी से चल रही है, देख रहे हैं कि सबसे आगे अभी अब्दुल्ला है, सेकंड नंबर पे युसरा है, थर्ड पे नफीस है और फोर्थ नंबर पे हुदा है। ये गेम हमारी अगले एपिसोड में कंटिन्यू रहेगी, देखते रहिए हमारा प्रोग्राम।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.